आखिर भारत का सबसे सुंदर रेलवे स्टेशन कौन सा है? आपने विदेशों के बहुत ही लग्जरी रेलवे स्टेशन देखे ही होंगे, लेकिन भारत के कुछ ऐसे रेलवे स्टेशन हैं जो इतने सुंदर है कि बाहर और अंदर से किसी बड़े एयरपोर्ट से कम नहीं है। भारत का सबसे सुंदर रेलवे स्टेशन भोपाल की रानी कमलापति स्टेशन है। यह भारत का सबसे पहला ISO सर्टिफाइड वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन है। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री जी ने किए थे। 450 करोड़ की लागत से तैयार किया गया था, लेकिन यह तो अभी शुरुआत ही है, क्योंकि नई दिल्ली, हैदराबाद और मुंबई रेलवे स्टेशन जिसमें 10,000 करोड़ रुपया का खर्चा होगा। 2026 तक रेलवे स्टेशन भारत के नहीं बल्कि पूरे दुनिया के सबसे सुंदर रेलवे स्टेशन में गिने जाएंगे।